মেল সম্বোধন কৰিছে। মুহূৰ্তত লৈ গৈছো সেই সংবাদ মেলৰ মাজলৈ। চিফ জাষ্টিচ চাহাবনে কাফি তৰচিছে তকৰিবন আধা ঘণ্টা উচ পঢ়া ৰিলেভেণ্ট পৰ্চন জজমেণ্ট মে বহুত চি বাতে হ্যাঁ মুল্ক কনষ্টিটিউশন সেকুলারিজম আর 1991 কা এক্ট বগেরা বগেরা যে বহুত সি বাতে যে কারামত হ্যাঁ লেকিন যে উসকা ক্রক্স হ্যাঁ উনহোনে ইয়ে তো কহা কি স্যুট নম্বর 4 হম পার্টি ডিক্রি করতে হ্যাঁ লেকিন হামারি জমিন যে স্যুট নম্বর 4 জিতনি ও পুরি কি পুরি উনহোনে স্যুট নম্বর 5 কে প্লেন্টিক কো দে দি ইয়ে হাসান বহুত জ্যাদা ডিসস্যাটিসফাইড হ্যাঁ ক্যোকি আর্টিকেল 142 কে তহত উনহোনে ইস্তেমাল কিয়া হ্যাঁ লেকিন হম নি সমঝতে কি আর্টিকেল 142 কা স্কোপ ইহাঁ তক হ্যাঁ কি কিসি কে ভেস্টেড রাইট কো আপ দে সকতে হ্যাঁ ফির ভি ইস পর আবি হম মশওয়ারা করেঙ্গে আপনে সিনিয়র অ্যাডভোকেট ধবন সাহেব সে ভি আর দুসরে উকিলো সে ভি উসকে বাদ তয় করেঙ্গে কি ওদের তো ফাইনাল রিভিউ আর না লেকিন হামারা প্রপোজাল হ্যাঁ ইয়ে ক্যোকি ইস পর ফাইন্ডিং জো হ্যায় ইস পয়েন্ট পর খাস তৌর সে ও বহুত হি হম সমঝতে আনজাস্ট হ্যাঁ লেকিন সুপ্রিম কোর্ট কাজ জজমেন্ট ইসকে হমেশা তো কেতে রে কি হম রেসপেক্ট করতে হ্যাঁ উসকি আর পুরো মুল্ক আওয়াম সে ইয়ে অপিল করতে হ্যাঁ ও পিস আর ট্র্যাঙ্কুইলিটি কো মেনটেন রক্ষে কিছু কিসম কা কই প্রোটেস্ট ইয়া কই এতিজাজ কিছু সাইড সে নী হোনা চাইয়ে না কই এসকে লিয়ে ইয়ে সোচনা চাইয়ে কই ডিফিট কিছু কি হ্যায় কিছু কি ভিক্টরি হ্যায় তো দ্যাট উই উই হ্যাভ অলওয়েজ সেড এন্ড টুডে অলসো উই রিটেট ইট এন্ড হোয়াট এভার লিগাল কোর্স ইজ পসিবল দ্যাট উই উইল অ্যাডপ্ট উই হ্যাভ স্পেশালি ডিসস্যাটিসফাইড উইথ সাম ফাইন্ডিংস অফ দ্য অনারেবল সুপ্রিম কোর্ট উইচ উই হ্যাভ জাস্ট হার্ড But after going through the judgment, we will clarify those things in detail. So today I can only say that judgment is not satisfactory and is not as per our expectations. We are not satisfied with it. And especially from the fact that the land of the mosque, even of the inner courtyard, in which prayers were offered, that too has been given to the other side. Isme ye hum isko না ইকুইটি মান সকতে হ্যাঁ না জাস্টিস মান সকতে হ্যাঁ ফির ভি হম ইসকে বারে মে জো কুছ লিগাল রেমেডি হোগি ও উসকে বারে মে তয় করেঙ্গে বাদ মে আপকো বতাঙ্গে আজ তো ইতনে হি হম কহনা চাহতে হ্যায় কি জো অবজারভেশনস মে আয়ে উসমে বহুত সে এসে অবজারভেশনস হ্যায় জো চিফ জাস্টিস নে প্রোনাউন্স কিয়া জজমেন্ট সুনায়া উসকে অন্দর বহুত সে এসে অবজারভেশনস জো মুল্ক কে লিয়ে ফায়দেমন্দ হো সকতে হ্যায় মুস্তাকবিল মে ইস সেকুলার স্ট্রাকচার কো কায়েম রখনে মে ইয়ে ইয়ে জজমেন্ট কহিং কিসি হদ তক হামারা পুরো মুল্ক লিয়ে মদদগার হো সকতা হ্যায় তো হম হর পার্ট কো নেই ক্রিটিসাইজ কর রহে হ্যায় লেকিন কুছ পার্ট উসকা জাহাঁ কি ফাইন্ডিং দি গই হ্যায় খাস তৌর সে জো ফাইন্ডিং ইস বাত কি দি গই হ্যায় কি মসজিদ কা কনস্ট্রাকশন মানা গিয়া 1528 জব ইয়ে বাকি জব ইয়ে বাকি সে কহ দিয়া তো 1528 হো গিয়া আর 1857 কে বাদ কে ইয়ে কহা গিয়া কি ইসকে বাদ কি তো এভিডেন্স মিলতি হ্যায় ইসসে পহলে কি এভিডেন্স নামাজ পড়নে কি নেই মিলতি আব মে ইসকো কিছু কো আর নেই কহ সকতা লিখকর ইস বাত কো কহুঙ্গা ইস জো কুছ মে কহনা হোগা কি জো চিজে আপ রিলাই কর রহে টাইফেন থেলর কা জো ট্রাভেলার্স অ্যাকাউন্ট রিলাই কিয়া আপনে আর উস টাইফেন থেলর কে ট্রাভেলার্স অ্যাকাউন্ট মে আগর ইয়ে লিখা হ্যায় কি ইয়ে মসজিদ তিন গুম্বদ বালি বনাই গই তো মসজিদ কে লিয়ে আব নামাজ পড়নে কা উস ও ও লিখেগা ইয়ে হম এক্সপেক্ট নেই কর সকতে ট্রাভেলার্স কে উসমে অ্যাকাউন্ট মে না পূজা করনে উসসে লিখা হ্যায় तो जिस डॉक्यूमेंट को आप रिलाई कर रहे हैं कि हिंदुओं के बिलीफ को सपोर्ट करने के लिए उसी डॉक्यूमेंट को आप मुसलमानों के लिए इस्तेमाल रिलाई नहीं कर रहे हैं तो ये सब चीज़ें हैं जो उसकी डिटेल्स जजमेंट पढ़ने के बाद ही मेंशन की जाएंगी और वो रिव्यू में ग्राउंड में मेंशन की जाएगी अगर हमारे पर्सनल बोर्ड की एग्जीक्यूटिव कमेटी ये तय करती क्योंकि बोर्ड की एग्जीक्यूटिव कमेटी ने तय किया है कि हमारे वकीलों की टीम और ख़ासतौर से धवन साहब और सीनियर वकला के मशवरे से उनके जजमेंट पढ़ लेने के बाद फिर जो फाइनल डिसीजन देंगे कि रिव्यू फाइल किया जाएगा या नहीं फाइल किया जाएगा तो इसलिए आज तक खाली अपनी राय दे सकते हैं इससे लगता है कि हम शायद रिव्यू फाइल करें लेकिन अभी हम फाइनल नहीं कुछ कह सकते हैं नहीं नहीं मैं यही कह रहा हूँ कि वो मुल्क का जो सेकुलर फैब्रिक है उसके लिए कुछ ऑब्जर्वेशन बहुत यूजफुल हैं जैसे 1971 के एक्ट को उन्होंने बहुत तारीफ की जो 1971 का वर्शिप एक्ट है 91 का जो एक्ट है
जो इसका हमें अंदेशा था, धवन साहब ने बहुत स्ट्रांगली आर्ग्यू किया था कि आपके जजमेंट से वो कमजोर में पड़ जाए, तो कोर्ट ने, चीफ जस्टिस साहब ने जो पोर्शन सुनाए उसमें उसको स्ट्रेंथन किया है। तो ये चीज़ें हैं जो उन्होंने ये भी कहा है कि किसी एक कम्युनिटी का बिलीफ दूसरी कम्युनिटी से सुपीरियर नहीं है, हमारे देश में इक्वलिटी है। ये ऑब्जर्वेशन जो हैं ये जाएंगे मुल्क के लिए फ़ायदेमंद ऑब्जर्वेशन हैं जो मुस्तकबिल में पूरे मुल्क को हेल्प करेंगे। देखिए, मैं सबसे पहला पॉइंट तो मैंने आपसे कहा ना कि उन्होंने सूट नंबर 4 को भी लिमिटेशन से बाहर नहीं माना, पार्टली डिग्री किया। और आउटर कोर्ट यार्ड के बारे में हमें ग्रीवांस नहीं है, चूंकि आउटर कोर्ट यार्ड का चबूतरा एग्जिस्ट कर रहा था। इनर कोर्ट यार्ड के बारे में उन्होंने ये कहा कि इनर कोर्ट यार्ड में भी चूँकि मुसलमानों का कब्जा 1857 के पहले का एविडेंस नहीं, जो हमारे ख्याल से जो एविडेंस उन्होंने यूज़ किए हैं वो सब रेफर कर रही मस्जिद को, और उस मस्जिद में कोई पूजा पाठ का जिक्र उसमें नहीं। तो अब उसी एविडेंस को जो उसको उन्होंने रिवाइव किया है हिंदुओं की आस्था के ताल्लुक से, वही एविडेंस तो मुसलमानों की मस्जिद शो कर रही। तो जब मस्जिद का एग्जिस्टेंस है, मस्जिद किसी और काम के लिए नहीं, खुद उन्होंने माना, उन्होंने माना है कि हाँ 16 दिसंबर तक नमाज हुई, उन्होंने माना है कि इस मस्जिद का उन्हें सरेंडर नहीं किया गया था, मस्जिद को अबंडन नहीं किया गया था। तो फिर जब मस्जिद है तो नमाज वहाँ तो होगी, 1934 के राजभवन भी माने उन्होंने। तो जब मस्जिद में नमाज हो रही तो उसको दूसरी कम्युनिटी को दे देना, ये हमारे समझ में इंसाफ नहीं है। मगर उन्होंने ये मैंने कहा था रिव्यू, देखिए 5 एकड़ की बात ही नहीं है, मस्जिद का कोई बदल नहीं हो सकता है। हमारी शरीयत के मुताबिक हम मस्जिद किसी को दे नहीं सकते हैं, ना हम उसको गिफ्ट कर सकते हैं, ना हम उसको सेल कर सकते हैं। कोर्ट का फैसला जो है वो जो होगा माना जाएगा, लेकिन जो बात हमने 5 एकड़ तो बिल्कुल उसकी कोई रिलेवेंस नहीं है, लेकिन जो बात आपने पूछी है उन्होंने ये भी कहा है, और ये हमारे फेवर में जाता है कि अगरचे एएसआई की रिपोर्ट में ये कहा गया है कि जो वहाँ पर मटेरियल मिला वो 12th सेंचुरी के रिजेंबल से टेम्पल से रिजेंबल करता था, लेकिन 12th सेंचुरी से लेकर 1528 तक वहाँ क्या रहा है इसके बारे में कोई एविडेंस नहीं। तो ये 300 साल का गैप उन्होंने माना है। हमारा ये कहना है कि जजमेंट में जो उन्होंने प्रोनाउंस किया उसमें कहीं नहीं मिला कि हिंदुओं का केस ये नहीं था कि 12th सेंचुरी का टेम्पल डिमालिश किया गया, हिंदुओं केस था कि विक्रमादित्य के ज़माने का टेम्पल डिमालिश किया गया। इस पर हमें जजमेंट में जो पोर्शन सुनाए गए हैं वो कहीं सुनने में नहीं आया, पूरा जजमेंट पढ़ने के बाद हम देखेंगे, क्योंकि बुनियाद उनकी है सूट नंबर 5 में प्लेन डेलीगेशन ये थे कि विक्रमादित्य के ज़माने में मंदिर बना था, जो विक्रमादित्य का ज़माना आपको मालूम है ईसा मसीह के बराबर 57 साल पहले का ज़माना, यानी 2000 साल पर उस ज़माने के ना तो ईसाई की रिपोर्ट में कोई स्ट्रक्चर मिले हैं, ना उस ज़माने के कोई आर्टिफैक्ट्स मिले हैं। तो अब हमें जजमेंट पूरा पढ़ने के बाद अंदाज़ा होगा कि इसमें क्या चीज़ ऐसी है जो अपेरेंट एरर्स लगती हैं, मिस हो गई है, क्या वजह है ये तो हम अभी नहीं कह सकते, क्योंकि ये चीफ जस्टिस ने कुछ एक्सट्रैक्ट पढ़े, जाहिर है पूरा जजमेंट नहीं पढ़ा, पूरा जजमेंट काफ़ी बल्कि है, तो इसलिए हम अभी नहीं कह पाएंगे कि उसके खिलाफ रिव्यू ज़रूर फाइल होगा। लेकिन हाँ, हमें लगता ऐसा है, धवन साहब कभी यही कहा कि इसको एग्जामिन करेंगे, लगता हमें कि ये रिव्यू उसका फाइल करना होगा, तो अभी हम तफसील भी नहीं जा सकते। बिल्कुल नहीं, हमने आपसे पहले बताया कि मस्जिद की कोई कीमत नहीं, मस्जिद को फरोख्त नहीं किया जा सकता, हमारी मिल्कियत नहीं, मिल्कियत अल्लाह ताला की होती, लिहाजा उसके बदले में कोई चीज़ देना 5 करोड़ या 500 करोड़ जमीन की भी कोई वैल्यू नहीं। वो उसका इसका मतलब ये है कि हमारे जो कंसेप्ट था उसको समझा नहीं गया। हमारा कंसेप्ट ये नहीं था ज़मीन का, ज़मीन जो डेडिकेटेड है मस्जिद के लिए, जहाँ पर यूज़र था हमने उसको माना है कि हाँ चबूतरे पर उनका यूज़र है, उसके ऊपर जो राइट बनते हैं आप दे सकते हैं, लेकिन जहाँ उनका कब्जा नहीं था माना गया है कि 1949 में मूर्तियाँ रखी गई, जाहिर है वो हाईकोर्ट ने माना था। तो ये सब मानने के बाद भी ज़मीन उनको पूरी दे देना ये हमारे लिहाज से जस्ट नहीं है,
किसी तरह से हम इसको जस्टिस और इक्विटी के कॉन्सेप्ट में नहीं समझ पा रहे हैं, और आइंदा हम इसके बारे में रिव्यू के बारे में डिमोलिशन को उन्होंने खुद कंडेम किया, डिमोलिशन को कंडेम किया, ये कहा कि मूर्तियाँ रखना भी गलत था, सब चीज़ें कही हैं। यही मैंने कहा कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि जो मुस्तकबिल में मूल के लिए फ़ायदेमंद हैं, लेकिन हमारा राइट जो चला गया है इस जजमेंट से, उसके लिए हमें ज़रूर अभी अपने एफर्ट छोड़ना नहीं है, और हमें उम्मीद है कि हम इसके लिए तो जबर साहब तमाम हकाई दलाइल पेश किए गए, बावजूद इसके आपको लगता है कि जितने भी एविडेंस पेश किए गए कि उस पर किसी तरीके का दबाव का फैसला है या कुछ ऐसा? नहीं, बिल्कुल हम कुछ नहीं कहेंगे, ये चीज़ें कभी हमने नहीं कही है, हमने हाईकोर्ट के बारे में नहीं कहा है, ये आप समझ लीजिए। ये वो लोग कहते हैं दबाव वाली बात जो जजमेंट नहीं मानते, हमने कभी नहीं कहा है किसी फैसले को, हाईकोर्ट के फैसले में हमने कभी नहीं कहा दबाव का है, तो सुप्रीम कोर्ट के फैसले को हम पूरी रिस्पेक्ट देते हैं, सुप्रीम कोर्ट को पूरी रिस्पेक्ट हमेशा दी है, आज भी दे रहे हैं। जजमेंट से डिसएग्री करना ये हमारा राइट है, लेकिन तो हम उसको डिसएग्री करेंगे रिस्पेक्टफुली, हम कोई चीज़ ऐसी नहीं कहेंगे कि जो सुप्रीम कोर्ट के वकार को गिराए उसकी डिग्निटी कम करे। सुप्रीम कोर्ट जो है उसके सारे मुल्क की तवक्कात उससे हैं, और हम उस पर हमें एतमाद है पूरा, हमने हमेशा एतमाद किया है, लेकिन गलती किसी से हो सकती है। सुप्रीम कोर्ट ने दर्जनों केसेस में अपने जजमेंट रिव्यू किए, अधूरे केस में किया है, तो ये तो जजमेंट में गलती हो सकती है जजेस से, उसको रिव्यू करने के लिए हमारा राइट है, सुप्रीम कोर्ट रूल्स भी है, सिविल प्रोसीजर कोड भी है, तो अगर वो हम बोर्ड ने इसको वर्किंग कमेटी ने डिसाइड किया तो हम इंशाल्लाह रिव्यू फाइल करेंगे। मेरी एक मिनट आपसे दरख्वास्त है, आप एक एक आदमी हाथ उठाए, इमरान शमशाद साहब भी सुप्रीम कोर्ट में हमारे वकील हैं, मैं डाउट कर रहा था, आप इसमें थोड़ा सा एक सेकंड हम करेंगे, आपका जवाब रखिए, सब होगा। आप रिव्यू फाइल कर सकते हैं कितने दिन में? आप फाइल कर सकते हैं नंबर वन, ओके ऐसा है, ऐसा है। इसीलिए मैंने आपसे कहा कि जजमेंट के कुछ पोर्शन ऐसे हैं जिससे ये लगता है कि शायद आगे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। मैं पूरा जजमेंट अभी नहीं, चूंकि जो उन पढ़ के सुनाया बता रहा हूँ, तो वो जो आपको खतरा लग रहा है हमें नहीं लग रहा है, इसीलिए कुछ जजमेंट के कुछ पोर्शन मुल्क के लिए फायदेमंद साबित होंगे ये हमें लग रहा है। जो खतरा आपका है उसके बारे में भी कह रहा है, जो सेलिब्रेशन लोग कर रहे हैं वो तो पहले भी करते रहे, हम उनको रोक नहीं सकते, हम तो सिर्फ ये अपील कर सकते हैं कि जजमेंट, जैसा कि प्राइम मिनिस्टर ने खुद कहा, इट इज़ नॉट विक्ट्री और डिफीट फॉर एनी वन, तो वो कितना उन्होंने किस नियत से सिंसियरिटी के साथ कहा है अपने लोगों को समझाएं। हम तो सिर्फ मुसलमानों से हमने पहले भी कहा है कि ये मुकदमा किसी की डिफीट, किसी की विक्ट्री नहीं होगा, ये देश की विक्ट्री होगा, संविधान की विक्ट्री होगा, ये सेकुलरिज्म की विक्ट्री होगा, और उन्हीं के लिए हम लड़ रहे थे, तो वो हम उसके बारे में आपके बात से शमशाद साहब जो हमारे दूसरे युवा हैं वो बताएंगे।